यप्पा ठीक है चला ना रिकॉर्डिंग भाई हम अपना काम करते हैं किसी को दुनिया 19 और 2021 के बीच में यहाँ 4 लोग कहाँ मर गए ये बताओ 2019 से लेकर 2021 के बीच में यहाँ 4 लोग कहाँ मर गए लोग 4 लोग कहीं हैं क्या करो तब आप सवाल करो 2019 से 2021 के बीच में 4 लोग कहाँ मर गए कहाँ है वाली लोग कहाँ है बता करें किससे काम है लाओ रख दो